हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं कुछ बताने नहीं, आपसे पूछने आया हूँ। और वो जो पूछना है वो मेरे बिहाफ पे नहीं, आप जैसे स्टूडेंट्स जो कि डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में या फिर हमारे वाले टेलीग्राम ग्रुप में पूछ रहे हैं, उनकी क्वेरी मैं आपके लिए लाया हूँ। तो गाइस, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ उनकी और मेरी क्वेरी रिजॉल्व करें। वो क्वेरी है कि आज आपका आई होप एनटीए का टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट इन इग्नू एंड जवाहरलाल नेहरू नॉन टीचिंग पोस्ट ये सारे हो चुके होंगे। तो अब आपका टाइपिंग का एग्ज़ाम कैसा हुआ है वो गाइस प्लीज़ शेयर कीजिए, क्योंकि आप जैसे ही कई स्टूडेंट्स का कल है एग्ज़ाम, और अगर आप उनको अपना रिव्यू बताएंगे तो बहुत हेल्पफुल साबित होगा वो उनके लिए। और एक जो उनके मन में क्वेरीज आ रही हैं, चाहे वो आपकी बैक स्पेस के रिगार्ड में हो, चाहे वो आपकी हाईलाइट के रिगार्ड में हो, या फिर आपके ऑटो स्क्रॉल के रिगार्ड में हो, और भी कई क्वेरीज जो कि उनके थ्रू आ रही है, वो सब मैं आपसे चाहूँगा कि प्लीज़ कमेंट में अपने रिव्यूज़ बताएं और बताएं कि कैसा टाइपिंग पैसेज आ रहा है। और वहाँ का कीबोर्ड, सबसे बड़ी बात है, कीबोर्ड कैसा रहा है, क्या वो टफ आ रहा है, क्या वो हार्ड आ रहा है, या फिर बहुत आसान है। और वहाँ का जो माहौल है, या फिर आप जैसे कहेंगे जो 10 मिनट प्रैक्टिस मॉड्यूल होता है, उसमें कोई परेशानी तो नहीं आ रही, कहीं सिस्टम लैग तो नहीं कर रहा। ये सब क्वेरीज गाइस प्लीज़ रिजॉल्व कीजिए। और ये सब चीज़ें जो आप अपने वहाँ फील किया है वो सब बताइए, जो कि आपको एक आपका एज अ फ्रेंड, या फिर जो एक तरह से जो आपके ही भाई बहन हैं जो तैयारी और कल एग्ज़ाम देंगे, उनके लिए हेल्पफुल साबित होगा। तो आप कहाँ कहाँ रिव्यूज़ लिख सकते हैं? आप यूट्यूब चैनल इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, और आप चाहें तो टेलीग्राम में भी इन डेप्थ में बता सकते हैं कि कैसा आया था आज का टाइपिंग का एग्ज़ाम। ठीक है गाइस, और टेलीग्राम का वही उड़ी पतंग क्लासेस है, और उसमें सबसे रिसेंट में जो कमेंट आया है टाइपिंग एग्ज़ाम रिव्यू, आप उसमें अपना एक्सपीरियंस और रिव्यू ज़रूर शेयर करें। ठीक है गाइस, ये था आज का मेरी तरफ से वीडियो। और जो लोग जिनका एग्ज़ाम नहीं हुआ है, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, क्योंकि ये उतने ही ज़्यादा लोगों के पास फिर जाएगी जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया होगा। और जिनके लिए आज का एग्ज़ाम हो चुका है, अगर उनको मेरी टाइपिंग टिप्स कहीं ना कहीं हेल्पफुल साबित हुई हैं, तो वो तो लाइक ज़रूर करें। ठीक है गाइस, ये था आज का वीडियो मेरी तरफ से। थैंक यू फॉर वॉचिंग। और एक और चीज़ एंड में जानने से पहले मैं कहूँगा, जब सब लोग कमेंट लिख देंगे कि आज का टाइपिंग का एग्ज़ाम कैसा था, मैं उन सारे कमेंट को कंसोलिडेट करके एक वीडियो और ले आऊँगा, जिससे आप लोगों के लिए जिनका कल एग्ज़ाम है उनके लिए हेल्पफुल साबित हो वो वीडियो। ठीक है गाइस, तब तक के लिए डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।